between norms and morality and all. What are the determinants of ethics? What are the component of ethics? Today I am taking a which I find very interesting, and that is necessary from each and every human being's perspective, not only from a civil servant's perspective. That is emotional intelligence. इस पर आई गेस ये पेपर इंट्रोड्यूस हुआ 2013 से, चार बार अभी तक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि हाउ इमोशनल इंटेलिजेंस इज वेरी क्रूशल फॉर अ सिविल सर्वेंट इन सिविल सर्विसेज, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा चुका है. तो इसकी पॉसिबिलिटी हमेशा है, इट्स अ वेरी मेजर पार्ट ऑफ योर सिलेबस इन एथिक्स पेपर. I think there are six major portions, and out of those, one of this is this emotional intelligence. So emotional intelligence, जैसा कि अभी मैं थोड़ा सा मैंने बताया भी था, emotional intelligence came to the scene of human psychology or the psychological discipline of psychology in around 1970s. हुआ ये कि earlier in 1930s and 40s, it was understood that intelligence is everything. Human IQ and intelligence का जो determinant थे वो दो माने जाते थे. One was verbal linguistic and the other was mathematical logical. यही दो component माने जाते थे intelligence की, जिनकी ये sharp है they are bound to be successful in their all walks of life and at least in their professional life. Gradually it was found that high IQ people were failing miserably after a certain point in time, because high IQ people were successful in their professions because of their IQ, because they were good computer engineers, they were good scientists, they were doing great in all the disciplines, in sociology, in psychology, all fields they were doing greatly. But what happened was ki gradually it was seen that because they were not having an ability to understand their own emotions, the ability to regulate and perceive their own emotions, they were failing miserably in their work life also after a certain point in time. Because work life mein fir, if you are not able to regulate your emotions, you will have problems with your seniors, with your co-workers, you will have problems in your relationship with your co-workers, and also in their personal lives. They were not having good relationship with their spouses, with their friends, they are frustrated, they become drug addict, and the kind of peak they achieved in their life, they fell down very steeply suddenly, it was found. So gradually it was acknowledged that to attain certain success, a good success in professional life, IQ is important. But to sustain that good professional life, or to sustain that peak which you have reached, emotional intelligence is more important. So emotional intelligence, as per Mayer and Salovey, they were two famous psychologists, Mayer and Salovey, according to them, emotional intelligence is the ability to perceive, control and regulate one's own emotions, and also to understand the emotions of others, and to use that emotions positively and constructively in shaping one's life. This is the definition given by Mayer and Salovey of emotional intelligence. They also gave a scale to measure the emotional intelligence of people, that is called the EQ scale, emotional quotient scale, like we have the IQ scale. And there are two, three kinds of emotional intelligence test. That is not important from our this paper four perspective. What is important for us from paper four perspective is, what are the components of emotional intelligence? That means, what are those things in us, what are those aspects in our personality which determine the emotional intelligence, and how that emotional intelligence is so necessary and is so crucial for the working of a civil servant, high
emotional intelligence is important for a civil servant. So there are 5 components of emotional intelligence. इन्होंने तो डेफिनेशन दी थी, देन द कॉम्पोनेंट्स दे ऑल्सो गिव दोज कॉम्पोनेंट्स, 4 कॉम्पोनेंट्स दे गिव, बट द मोर एक्सेप्टेड डेफिनेशन और द कॉम्पोनेंट्स ऑफ इमोशनल इंटेलिजेंस वर गिवन बाय डेनियल गोलमैन. ही इज ऑल्सो वेरी फेमस साइकोलॉजिस्ट, ही हैज गिवन अ वेरी फेमस बुक कॉल्ड मल्टीपल इंटेलिजेंसेस. तो इन्होंने कहा कि इसके 5 कॉम्पोनेंट हैं, सेल्फ अवेयरनेस, सेल्फ रेगुलेशन, एम्पैथी, सेल्फ मोटिवेशन, एंड सोशल स्किल्स. इमोशनल इंटेलिजेंस इतनी इंपॉर्टेंट है सिविल सर्विसेज के लिए, तो खासकर क्योंकि इतनी स्ट्रेसफुल जॉब है. देर इज नथिंग, टेक्स्ट और कॉन्टेक्स्ट में इतना फर्क है. जो टेक्स्ट में, मतलब टेक्स्ट से क्या मतलब, जो आप बुक्स में पढ़ते हैं, जो तैयारी के दौरान आपने एथिक्स के पेपर में पढ़ा, फिर आपकी ट्रेनिंग हुई, आपको वहाँ बहुत कुछ सिखाया गया, दिस वॉज द टेक्स्ट, TXT. और जो कॉन्टेक्स्ट है, इसके बीच में इतना जबरदस्त डिफरेंस है दैट जो आप टेक्स्ट में पढ़ते हो, जो कॉन्टेक्स्ट में आपको सिचुएशन फेस करनी पड़ती है विद योर कोवर्कर्स, विद द मिनिस्टर्स, विद द रियल लाइफ सिचुएशंस विच यू हैव ऑन द ग्राउंड, दैट इट इज पैरामाउंट फॉर अ सिविल सर्वेंट टू हैव अ हाई इमोशनल इंटेलिजेंस. अदरवाइज we keep on listening to cases that people are resigning from civil services, people are suiciding, and all those cases where they are not having, I'll not say that they are not having high emotional intelligence, I'll just say that they could have had much more emotional intelligence to deal with those situations. So first of all, in this emotional intelligence we have self-awareness, which is, in my opinion, is the most crucial component, most crucial, because if you are not having self awareness, agar self awareness nahi hai to ye kuch bhi nahi hoga jitne bhi hai, that is the key. Self awareness is again what, self awareness is the ability to clearly perceive, to understand one's own emotions, ki mere bhitar kya chal raha hai, and not to behave in a reactive manner, not to behave abruptly, not to behave in a fit of anger or in the fit of one's own moods. So self-awareness is observing oneself. मैं कौन हूँ, मेरे भीतर क्या चलता है, मेरी किस तरह की tendencies हैं, मेरी क्या weaknesses हैं, इसके बारे में complete radar on रहना चाहिए हर समय, अगर आप civil servant हैं तो, और एक नॉर्मल इंडिविजुअल भी हैं तो, कोई भी हैं आप, नॉट ओनली सिविल सर्वेंट, ईच ऑफ अस इन आवर ओन पर्सनल लाइव्स फेस सिचुएशंस वेयर वी जस्ट रिएक्ट आउट ऑफ आवर इमोशंस एंड देन वी लेटर रिग्रेट कि व्हाट वी डिड. सो सेल्फ अवेयरनेस इज द की टू अ हेल्दी एंड प्रॉस्परस लिविंग एंड अ सैटिस्फाइड लिविंग फॉर ईच एंड एवरी ह्यूमन बींग, नॉट ओनली सिविल सर्वेंट. एंड द मोमेंट यू हैव सेल्फ अवेयरनेस अबाउट योर ओन इमोशंस, it automatically leads to self-regulation. Self-regulation is how to control one's own negative emotions and how to channelize them positively. Self-regulation is, if one is feeling anger right now, but one is having too much of anger and too much of frustration right now, how to control that, how to regulate that, and then the energy which is being generated due to that negative emotion, how to really use that energy. Okay, that is self-regulation. And self-regulation is so necessary that there are so many situations which are so testing, which are so demanding for a civil servant. If he will not self-regulate himself, then he will really do something which, like, if there is a situation in front of a minister, now the civil servant is feeling really angry inside. Now instead of showing anger,
he has to regulate that anger and he has to give pleasantries to the minister. Sir, aap jaisa achha insaan maine aaj tak nahi dekha sir, par aapki to baat hi alag hai. So this is self regulation. Aur ye self regulation hoga tabhi you will be able to, anybody would be able to sustain in civil services for long. Uske baad then we have empathy. Empathy again is, jitna self awareness important hai utna hi empathy important hai, because civil service is a service. It is not, koi king nahi hai, it is a service. Aapko serve karna hai logon ki, aapko appoint kiya hua hai logon ko विभिन्न सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए. सो व्हेन यू आर डूइंग अ सर्विस देन यू नीड टू एम्पैथाइज, बिकॉज विदाउट एम्पैथी दैट सर्विस वुड बी फेक, दैट सर्विस वुड बी सुपरफिशियल, दैट विल नॉट गिव यू सेटिस्फैक्शन एंड कंटेंटमेंट. इफ यू हैव एम्पैथी इनसाइड, एम्पैथी इज, आप लोग आए नहीं थे तो हमारी बात हुई थी, आप जानते हैं एम्पैथी क्या होती है, क्या होती है? बिल्कुल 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 सही. Empathy is, अगर बिल्कुल मैं स्टैंडर्ड डेफिनेशन पे जाऊँ तो स्टेपिंग इन टू द शूज ऑफ द अदर पर्सन एंड देन एनालाइजिंग द सिचुएशन और सीइंग द सिचुएशन, व्हाट द सिचुएशन इज, ट्राइंग मैक्सिमम पॉसिबल, बिकॉज इट इज, इफ यू आर फीलिंग पेन, आई से दैट आई कैन फील द पेन, व्हाट यू द पेन यू आर फीलिंग, देन आई एम लाइंग, बिकॉज पेन अपना सबका पर्सनल होता है, कोई किसी का पेन फील नहीं कर सकता. लेकिन फिर भी मैक्सिमम पॉसिबल जो हम कर सकते हैं किसी की समस्या को समझने का या किसी की सिचुएशन को समझने का, वो करना ही एम्पैथी होता है. और बीइंग अ सिविल सर्वेंट, स्टेपिंग इनटू द शूज ऑफ द रिसिपिएंट्स ऑफ द रिसिपिएंट्स ऑफ द सर्विसेज ऑफ द पीपल, स्पेशली द डिप्राइव्ड सेक्शंस, बैकवर्ड सेक्शंस और द पीपल हु आर रियली नॉट गेटिंग द ऑल द एमिनिटीज एंड सर्विसेज विच दे आर सपोज टू गेट, विच दे हैव द राइट ऑन बट दे आर नॉट गेटिंग, एम्पैथाइजिंग विद देम इज सो इम्पॉर्टेंट. Empathizing with the co-workers is so important. If you really want a very cohesive unit around you, that every co-worker of yours is dedicated to you, then you need to empathize. किसी की कोई घर में प्रॉब्लम है और आप बस डिसिप्लिन उसको बता रहे हैं कि भाई ये डिसिप्लिन है, किसी की कोई वास्तव में कोई हेल्थ इशू है, कुछ भी है, तो यू नीड टू एम्पथाइज. अ सिविल सर्वेंट हैज टू एम्पथाइज विद हिज co-workers also, with his subordinates, the situation they are facing in their life. जैसे ऐसी सारी बहुत सारी मॉरल डायलेमा वाली प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, स्पेशली इन पुलिस डिपार्टमेंट की, भाई अब यू हैव अ शॉर्टेज ऑफ स्टाफ एंड अ सिंगल स्टाफ इज वर्किंग, अ सर्टेन कॉन्स्टेबल इज वर्किंग फॉर 16 आवर्स 18 आवर्स. सो वन नीड टू एम्पथाइज. अब चाहे उसके लिए कोई भी मेजर लेना पड़े, बट यू नीड टू गिव ह्यूमन कंडीशंस फॉर हिम टू वर्क, टू गिव हिम ऑल्सो अ पर्सनल लाइफ. सो एम्पथी is, I must say, the key component or the most crucial component when you are providing service to the people. If you have the really the intent to provide service to the people, you need to empathize, you need to step into the shoes of that person. Then comes self motivation. Now what is self motivation? Self awareness is self regulation, and self regulation is self motivation. Self motivation means ki aapne apne, you are self aware about your own emotions, कि आपके भीतर चल रहा है, यू आर अवेयर. नाउ यूजिंग दैट एनर्जी, योर इमोशनल एनर्जी, इन पॉजिटिव वे, इन कंस्ट्रक्टिव वे. पॉजिटिव इमोशंस जैसे ऑप्टिमिज्म, क्यूरियोसिटी, लव. चैनलाइजिंग द एनर्जी ऑफ योर नेगेटिव इमोशंस इनटू पॉजिटिव इमोशंस एंड देन टेकिंग एक्शन. चैनलाइज योर नेगेटिव इमोशंस मीन्स दैट कि भाई आप बड़े गुस्सा आए, एक दिन एक सिविल सर्वेंट गुस्सा आ गया कि यार इन्होंने दिमाग खराब कर रखा है, गांव वाले रोज प्रोटेस्ट करते रहते हैं रोड पे. ठीक है, आपको ज़्यादा उनकी सिचुएशन पता नहीं, जो आपको एसडीएम ने आके बता दिया या तहसीलदार ने आके बता दिया, आपने मान लिया ठीक है यार इन्होंने दिमाग खराब किया हुआ है, ये कुछ वहाँ इन लोगों का लैंड से रिलेटेड इशू है, वहाँ कुछ इंक्रोचमेंट हुआ है, उसको लेकर रोज रोड जाम कर देते हैं. लेकिन यू डोंट नो पर्सनली व्हाट एक्चुअली द सिचुएशन इज देयर. ठीक है, तो यू ऑल्सो फील एंग्री समटाइम्स बिकॉज द मीडिया इज पब्लिशिंग दैट थिंग एवरी डे. And the high-ups, your seniors are asking कि भाई क्या हो रहा है, ये रोज रोज प्रोटेस्ट हो रही है, नाम खराब हो रहा है, मीडिया में आ रहा है, क्या हो रहा है ना. अब आपको गुस्सा अंदर से आ रहा है, फ्रस्ट्रेशन हुई, तो वही जो हमने अभी बात की थी मॉरल इंटेलिजेंस वाली ना. अभी एक सिचुएशन है, दिस इज अ केस स्टडी. अब इस सिचुएशन में यू नीड टू शो पेशेंस, नंबर वन.
पेशेंस से जब शांति से आप बैठेंगे, यू विल रेगुलेट योर ओन इमोशंस. आपने अपने इमोशंस को रेगुलेट किया, रेगुलेट करने के बाद आपने पेशेंस दिखाई, अब वो जो इमोशनल एनर्जी जनरेट हुई थी आप उसको पॉजिटिव वे में चैनलाइज करेंगे. कैसे करेंगे? आप अपने अंदर क्यूरियोसिटी डेवलप करेंगे, आप अपने अंदर एम्पैथी डेवलप करेंगे कि यार समझा जाए प्रॉब्लम है क्या. तो आपने फील्ड विजिट की, आप गए वहां, दिस इज सेल्फ मोटिवेशन. आपने खुद को मोटिवेट किया पॉजिटिव इमोशन से. आप गए ग्राउंड पर, गए आपने देखा कि भाई क्या इंक्रोचमेंट है. आपको पता चला कि जो रूलिंग पार्टी के लोग हैं उन्होंने वहां बहुत सारे लोगों की, गांव वालों की जमीनें कब्जाई हुई हैं. लगा यार आप, फिर आपको लगेगा कि दिस वॉज रियली जेन्युइन प्रॉब्लम, दैट्स वाई देवर प्रोटेस्टिंग. बट बींग अ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट यू हैव सो मच ऑफ बर्डन, सो मच ऑफ मीटिंग्स एंड सो मच ऑफ एवरीथिंग दैट यू कांट रियली लुक इन टू ईच एंड एवरी विलेज वॉट इज हैपनिंग देयर. बट एज अ सिविल सर्वेंट यू नीड टू डेवलप दिस पॉजिटिव एनर्जी. And once you start developing this positive energy, no work will be burdensome. You will have so much of positive energy, so much of enthusiasm inside you that you will try to understand everything. You will have this curiosity to understand all the problems of your area. आपने गए, आपने समझा, और इस self motivation की वजह से you are able to give a constructive solution to that problem. आपने situation resolve कराई. नेक्स्ट कम्स सोशल स्किल्स. सोशल स्किल्स अगेन, बिकॉज सिविल सर्वेंट इज नॉट सिटिंग इन आइसोलेशन. हाई इमोशनल इंटेलिजेंस मीन्स नॉट ओनली इमोशनली इंटेलिजेंट अबाउट वन सेल्फ बट ऑल्सो इमोशनली इंटेलिजेंट अबाउट पीपल अराउंड हिम. बींग इमोशनली इंटेलिजेंट अबाउट द अदर स्टेक होल्डर्स अराउंड हिम, being emotionally intelligent about his seniors, his co-workers and the other departments with him, with whom he has to deal, hai na, unke prati bhi ek emotionally intelligent hona zaruri hai aur uske liye chahiye social skills. Social skills kya hai? Social skills means building positive relationships and sustaining them in a positive way, in a win-win scenario jahan aapka ek interactive process hai. You need to fulfill your requirement, you need to fulfill, you need to implement a policy of yours, you need to implement a program of yours, and while implementing a program, the treasurer of the district says ki sir bahut paisa kharch ho raha hai sir isme, to sir mere ko report deni padegi sir bahut paisa is program mein kharch ho raha hai sir dekh lijiye. To aapko apni social skills ko samjhana padega, you need to build a relationship with him, apna kaam nikalwana padega ki yaar dekho mere liye bahut important hai is program ko implement karna. This is Prime Minister's order and everything. तो देखो इसमें मेरे को सपोर्ट करो एंड सम हाउ टेल योर उस ट्रेजरर को बोलो कि अपने ट्रेजरी डिपार्टमेंट के सीनियर्स को समझाओ, सेक्रेटरी को समझाओ कि भाई देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है. तो दैट विल ओनली हैपन वेन यू विल बिल्ड पॉजिटिव रिलेशनशिप्स. इफ यू नॉट बिल्डिंग पॉजिटिव रिलेशनशिप देन वाई विल ही केयर अबाउट योर प्रोग्राम. ठीक है, इसी तरीके से मान लीजिए मीडिया है, मीडिया रोज कपड़े फाड़ता रहता है एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट्स का. तो यू नीड टू हैव अ वेरी पॉजिटिव एंड वेरी कंजीनियल एंड फ्रेंडली रिलेशनशिप विद मीडिया पर्सन्स ऑल्सो. ठीक है, आप जो भी आपके यहाँ प्रोग्राम्स होते हैं या कल्चरल प्रोग्राम्स होते हैं आप उनके साथ एमिकेबली रहिए, मीडिया पर्सन के साथ एक अच्छी रिलेशनशिप बिल्ड कीजिए. नॉट फॉर सम अल्टीरियर मोटिव, क्योंकि कोई अल्टीरियर मोटिव थोड़ी है. किसी के साथ आप अच्छा बिहेव कर रहे हैं, किसी एक पॉजिटिव रिलेशनशिप रखते हैं, यू आर बिल्डिंग अ गुड रिलेशनशिप, यू आर हैविंग गुड सोशल स्किल्स, दैट डजेंट मीन यू आर हैविंग अल्टीरियर मोटिव. It is just being that because you are the leader of the district, you need to take everybody in confidence. ठीक है, so social skills is again very crucial for the emotional intelligence of a civil servant, and only high emotional intelligence will lead you to build good social skills. So emotional intelligence, I'll again say, is more important than all other foundational values. आप honest भी हो जाओगे, इम्पार्शियल भी हो जाओगे, सब कुछ हो जाओगे अगर आप सेल्फ अवेयर हो तो. इफ़ यू आर रियली सेल्फ अवेयर अबाउट योर सेल्फ तो आपको खुद ही एक इंट्रोस्पेक्टिव बेंट ऑफ माइंड हो जाएगा आपका, और आपका इंट्रोस्पेक्टिव बेंट ऑफ माइंड हो जाएगा, आप खुद को ऑब्जर्व करोगे, अपनी टेंडेंसीज को ऑब्जर्व करोगे, तो आपकी कॉन्शियंस आपको खुद प्रिक करेगी अंदर से. नाउ देर आर मेनी वेज टू एनहेंस दिस इमोशनल इंटेलिजेंस. इफ नॉट हैविंग हाई इमोशनल इंटेलिजेंस देन इट कैन ऑल्सो बी एनहेंस्ड. That will do tomorrow. आज के लिए इतना ही कर लेते हैं. बाकी आपको कोर्स से संबंधित कुछ भी और जानकारी लेनी हो
तो आप बता दीजिए, बाकी की फीचर्स मैंने आपको बता ही दिए हैं। मेरा सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा मेंटल मैप्स पे, कंसेप्चुअल क्लैरिटी पे। दूसरा मेरा सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा टू ऑन दिस आंसर राइटिंग ड्रिल्स, डेली डेली आंसर राइटिंग। और डेली आंसर राइटिंग स्किल से ही आई कैन एंश्योर कि विद इवन विद 50% कमांड ऑन द कंटेंट, वॉट एवर कंटेंट यू हैव इन द मार्केट और वॉट एवर कंटेंट आई विल गिव यू, कंटेंट मीन्स जो आप पढ़ेंगे इसके लिए, 50% कमांड में भी यू कैन स्कोर मोर देन 125 मार्क्स इन दिस पेपर, एटलीस्ट 120 मार्क्स, बिकॉज दिस पेपर इज नॉट अबाउट गिविंग पॉइंट्स एंड लाइक यू डू इन पेपर 1, 2, and 3, दिस इज अबाउट आर्टिकुलेशन, दिस इज अबाउट एड्रेसिंग द डिमांड ऑफ द क्वेश्चन, बिकॉज द क्वेश्चन इज एनालिटिकल एंड दैट विल कम विद आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, दैट विल डू डेली, विल डू डेली एटलीस्ट वन केस स्टडी, वील हैव 4 सेक्शनल टेस्ट्स, 100 केस स्टडीज मेरा टारगेट हम डिस्कस करेंगे एंड देन वील ऑल्सो डू द पेपर द 4th रिपोर्ट ऑफ द एथिक्स एंड गवर्नेंस 2nd ARC, दिस इज वॉट विल डू इन दिस कोर्स। बाकी मेरी तरफ शुभकामनाएं आप लोगों को, बढ़िया करें आप एथिक्स में और बाकी पेपर्स में और इस बार निकालिए इस एग्ज़ाम को, ठीक है। कल इसी समय फिर से एक डेमो क्लास होगी, 3 डेमो क्लास लेंगे, आज हो गई कल परसों, ठीक है, थैंक यू।